अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। आज के शॉट में हम आपको दिखा रहे हैं कि बहरिया ऑर्चर्ड में ये 8 मरले की बेसमेंट है और उसकी जो फाउंडेशन वगैरह है, जो बाउंड्री बनेगी उसके ऊपर वर्किंग हो रही है। उसके ऊपर लोहे का जाल बिछा के कंक्रीट डाला जा रहा है। ये 8 मरले की साइट है, ये बेसमेंट है और इस पे काम हो रहा है।